ओम नमस्ते। प्राकृतिक चिकित्सालय बापूनगर जयपुर के प्रांगण से मैं कुलभूषण बैराठी आप लोगों के समक्ष यह वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूं। आज के इस वीडियो में हम कपालभाति प्राणायाम की क्रिया का अभ्यास करना और उसकी पर्याप्त जानकारी आप तक उपलब्ध कराऊंगा। मित्रों, योग में कपालभाति को षट कर्म का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग माना गया है। षट कर्म शरीर की शुद्धिकरण के लिए किए जाते हैं और परम पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज ने षट कर्म के साथ साथ इसे प्राणायाम की श्रेणी में भी लाकर बहुत प्रचलित किया है और इसके माध्यम से बहुत सारे लोग अपने अनेकों रोगों से निजात पा रहे हैं। मित्रों, कपालभाति कहते किसे हैं? कपाल कहते हैं ललाट को, फोरहेड को, माथे को, और भाति कहा जाता है तेज, ओज, कांति, आभा, दीप्ति, लावण्य, प्रकाश, ग्लो, ब्राइटनेस और चमक को। क्योंकि इस प्राणायाम का अभ्यास करने से साधक के मुखमंडल पर तेज ओज की प्राप्ति होती है, इसलिए इसे कपालभाति कहा गया है। कपालभाति प्राणायाम को करने की विधि है, श्वासों को बाहर की ओर छोड़ा जाता है और अपने पेट की दीवार को पीछे पीठ की दीवार से स्पर्श करवाने का प्रयास किया जाता है। इन्हीं शब्दों को, इन्हीं वाक्यों को दूसरे शब्दों में कहा जाए तो अपना पूरा ध्यान केवल श्वासों को बाहर की ओर छोड़ने पर केंद्रित किया जाता है। स्वाभाविक रूप से जो श्वास भीतर की ओर जाता है उस ओर कोई ध्यान नहीं देते। मित्रों, आज के इस वीडियो में कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने की मैं आपको एक बहुत ही सरल एवं सहज विधि बतलाता हूं। मेरा ऐसा मानना है कि जिसने इस वीडियो को देख लिया, समझ लिया और इस विधि को समझ लिया तो निश्चित रूप से वह कभी भी इस कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास गलत नहीं करेगा। जैसे हम एक ही फूंक में मोमबत्ती को, कैंडल को बुझाते हैं, ठीक उसी प्रेशर के साथ आपको मोमबत्ती को एक बार मुंह से बुझाना है। देखिए, इस तरीके से आप मेरे पेट की ओर दिखाएं कैमरे को। अब इसको हटा देंगे और मुख से नहीं बुझाकर नाक से, नासा छिद्रों से। हमने जाना कि कपालभाति प्राणायाम को करने की सरल विधि क्या है। श्वासों को बाहर की ओर छोड़ना, पेट की दीवार को पीछे पीठ की दीवार से स्पर्श कराना। भाई और बहनों, अति उत्साहित होकर तीव्रता के साथ या बहुत तेज गति से इस प्राणायाम का अभ्यास नहीं करना है। यदि आप तेज गति से करेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर शूट अप हो जाएगा, जो हमारे शरीर के लिए, हमारे लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है। इसलिए यह कहा गया है, समझाया गया है, लिखा गया है कि कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास मध्यम गति, मध्यम शक्ति का प्रयोग करते हुए करना है। मध्यम गति, मध्यम शक्ति से क्या तात्पर्य होगा कि 1 मिनट में 55 से 60 बार से ज्यादा या कम नहीं करना। यह मध्यम गति, मध्यम शक्ति का प्रयोग कहलाएगा। इस प्राणायाम का अभ्यास करने से हमारे शरीर के मध्य भाग में स्थित मुख्य अंग आमाशय, अग्नाशय, लीवर, गुर्दे, आंतें, प्लीहा, पुरुष भाइयों में, माताओं बहनों में 6 तो कॉमन होते हैं, लेकिन पुरुष भाइयों में प्रोस्टेट ग्लैंड और हमारी माताओं बहनों में गर्भाशय, ये अलग से अंग हो गए। तो कुल मिलाकर 7 अंग हो गए। आमाशय, अग्नाशय, लीवर, गुर्दे, आंतें, प्लीहा, पुरुष भाइयों में प्रोस्टेट ग्लैंड और माताओं बहनों में गर्भाशय। तो इनसे संबंधित रोगों से मुक्ति पाने के लिए यह प्राणायाम बहुत उपयोगी है। क्योंकि जब इस प्राणायाम का अभ्यास किया जाता है तो हमारे शरीर के मध्य भाग में, मिडल पार्ट में ज्यादा प्रभाव पड़ता है। परिणाम स्वरूप हमारे मिडल पार्ट में स्थित मेन जो ये ऑर्गन्स मैंने आपको बतलाए, ये सक्रिय होते हैं, इनकी सक्रियता बढ़ती है, इनको सबलता मिलती है, इनसे संबंधित रोगों से, विकारों से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए कपालभाति प्राणायाम इन अंगों को स्वस्थ रखने के लिए, अपितु मैं तो ये कहूंगा कि यदि शरीर का मध्य भाग स्वस्थ है तो आपका पूर्ण शरीर स्वस्थ रहता है। इसी प्रकार मोटापे को दूर करने के लिए, जो दुबले पतले हैं उनके लिए यह प्राणायाम बहुत उपयोगी है। मोटापा दूर करने के लिए कपालभाति प्राणायाम बहुत ही उपयोगी प्राणायाम सिद्ध होता है।
उदर संबंधी विकारों से, व्याधियों से मुक्ति पाने के लिए, जैसे कब्ज, गैस, एसिडिटी, अपच, एजिड, अतिसार, संग्रहणी, इन रोगों से मुक्ति पाने के लिए कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास बहुत ही उपयोगी है। जैसा कि कपालभाति के अर्थ में आपको बतलाया था कि चेहरे का तेज ओज बढ़ जाता है, अतः नूर को बढ़ाने के लिए, चेहरे के मुखमंडल की सुंदरता को बढ़ाने के लिए कपालभाति प्राणायाम बहुत उपयोगी है। थायराइड ग्लैंड के लिए कपालभाति प्राणायाम बहुत उपयोगी है। कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने से मूलाधार चक्र में संग्रहित दिव्य शक्तियां जागृत होकर ऊर्ध्वगामी होने लगती हैं। इसलिए कपालभाति प्राणायाम अपने शरीर में स्थित मूलाधार चक्र में स्थित दिव्य शक्तियों को जागृत कर ऊर्ध्वगामी बनाने के लिए बहुत उपयोगी है। इस कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने से मूलाधार चक्र, स्वादिष्ठान चक्र और मणिपुर चक्र पर विशेष प्रभाव पड़ता है। यदि मॉडर्न साइंस की भाषा में बोले तो बॉडी के एक्सक्रेटरी सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम को सक्रिय व सबल बनाकर शरीर को आरोग्य प्रदान करने के लिए कपालभाति प्राणायाम बहुत उपयोगी सिद्ध होता है। इस कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने से शरीर के भीतर कुछ ऐसी रासायनिक क्रियाएं होती हैं जिससे कि कैल्शियम का सृजन होने लगता है। परिणाम स्वरूप हड्डियां मजबूत बन जाती हैं। कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने से शरीर में एक और ऐसी रासायनिक क्रिया होती है जिससे कि रक्त का प्योरिफिकेशन, शुद्धिकरण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप चर्म रोग, चाहे ल्यूकोड्रमा हो, सोराइसिस हो, एक्जिमा हो, ऐसे अनेक रोगों में निजात पाने के लिए ये कपालभाति प्राणायाम बहुत उपयोगी है। मित्रों, कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करने से आपकी वाणी में भी माधुर्य आता है, आपके बॉडी का श्वसन तंत्र सक्रिय हो जाता है। कंठ में, क्योंकि आप लगातार जब श्वासों को बाहर की ओर छोड़ते हैं तो कंठ में माधुर्य प्राप्ति के लिए यह कपालभाति प्राणायाम बहुत उपयोगी है। कपालभाति प्राणायाम माताओं बहनों को गर्भावस्था के दौरान और मासिक धर्म के दौरान नहीं करना चाहिए। मित्रों, गर्मी के मौसम में जिन्हें हाइपर एसिड की प्रॉब्लम रहती है, जिन्हें बहुत ज्यादा तेजाब बनता है, ऐसे भाई बहनों को गर्मी के मौसम में 2 मिनट से अधिक कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास नहीं करना चाहिए। कपालभाति प्राणायाम के बारे में मैं आपको यही कहना चाहूंगा, क्योंकि पूर्ण स्वस्थ रहने के लिए, पूर्ण आरोग्य की प्राप्ति के लिए, चेहरे के मुखमंडल के तेज ओज की प्राप्ति के लिए, मोटापे को दूर करने के लिए, पाचन तंत्र को सक्रिय बनाने के लिए यह प्राणायाम बहुत उपयोगी है। मित्रों, आज के इस वीडियो में हमने आपको कपालभाति प्राणायाम के बारे में पर्याप्त जानकारी दी है। निश्चित रूप से आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा। आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देते हुए जय हिंद, जय भारत, ओम नमस्ते।